हाय दोस्तों, आज मैं बना रही हूँ तोरी चना आलू की सब्जी। और इसके लिए क्या क्या सामग्री चाहिए वो आपको मैं बताती हूँ। इसमें मस्टर्ड ऑयल दिया है मैंने, सूखी लाल मिर्च दिया है और जीरा दिया है, टमाटर प्याज लहसुन अदरक और हरी मिर्च की पेस्ट डाली है। तो आप लोग देख सकते हैं वीडियो में कैसे दिया है मैंने। और ये बहुत ही ज़्यादा यम्मी और टेस्टी बन के तैयार होगी सब्ज़ी। आपको मैं दिखाती हूँ, पूरा वीडियो में बने रहिए और स्किप मत कीजिएगा।